बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अहमद। वेलकम बैक वंस अगेन ऑन मैकेनिकल कैड कैम चैनल। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हमारी सेकंड क्लास स्टार्ट होगी जिसमें हम आपको पढ़ाएंगे एब्सोल्यूट एंड इंक्रीमेंटल। तो आइए हम देखते हैं एब्सोल्यूट एंड इंक्रीमेंटल में क्या डिफरेंस है। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ प्रेस लाइक एंड सब्सक्राइब विद बेल आइकन। यहाँ पे हमारे पास टू कोऑर्डिनेट सिस्टम्स हैं। वन इज़ एब्सोल्यूट सिस्टम एंड द अदर इज़ रिलेटिव एंड इंक्रीमेंटल सिस्टम। इन सिस्टम में हमारे पास एक एक्स एक्सिस है, दूसरा वाई एक्सिस है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में प्लस प्लस, सेकेंड क्वाड्रेंट में माइनस प्लस, एंड द थर्ड क्वाड्रेंट में माइनस माइनस, एंड द फोर्थ क्वाड्रेंट माइनस प्लस। हाउ टू कैलकुलेट एब्सोल्यूट सिस्टम? दिस इज़ द ओरिजिन। एक्स एक्सिस डिस्टेंस 20 है और वाई एक्सिस हमारे पास 20 है। तो हम स्टार्ट करेंगे 20/20। लेट्स स्टार्ट 20, x axis 20 and y axis 20। b यहाँ से यहाँ तक कितना है? x axis 0 है और y axis में 80 है। c 45, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस हमारे पास 45 है, y axis में भी एंड x axis में भी। 45 to 45, 45 minus 45, जबकि y axis डाउनवर्ड तो -45। d यहाँ से यहाँ तक हमारे पास कितना है? 70। यहाँ से यहाँ तक हमारा डिस्टेंस जो है 70 है, तो यहाँ से यहाँ तक कैलकुलेट करके 70 x एक्सिस एंड y एक्सिस 35। नाउ कैलकुलेट e। x axis minus y axis minus, then this is the third quadrant, both are down, -50 -35 आ गया। यहाँ से यहाँ तक हमारा वही पॉइंट a 20/20। दिस इज एब्सोल्यूट सिस्टम। इंक्रीमेंटल सिस्टम हमारे पास ये है, यहाँ ओरिजिन से डिस्टेंस काउंट नहीं करेगा। लेट्स सी, a इज इक्वल टू 20/20, b इज इक्वल टू यहाँ से यहाँ तक x एक्सिस 0 एंड y एक्सिस 80, c 45 -45, d 25, यहाँ से 25 और y एक्सिस 0, e -20 -20 -35, क्योंकि हमारे पास डाउन है और ये फर्स्ट थर्ड क्वाड्रेंट में आता है। नाउ अगेन a 20। Now this is incremental and absolute. Now come to another example. Origin. This is y-axis, this is x-axis. Origin से हमारा डिस्टेंस 30 to 30 है, तो a 30 to 30, b 0 to 60, यहाँ से यहाँ तक 0 to 60, c 20 to 60, d हमारे पास 20 to -40, क्योंकि ये डाउनवर्ड है, -40, एंड e 40। f हमारे पास यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितना काउंट करेगा? x एक्सिस में 40, 40 यहाँ से यहाँ तक 20/20 40, एंड देन 20 -20 because this is downward. Now g 70, from here to here g 70, and y axis 20, h 70 from here to here 70, and again -20 because this is downward, -20. Now from here to here, now again point A, 30 to 30, यहाँ से ओरिजिन 30 to 30 है, b 0 to 60, यहाँ से 0 x एक्सिस 0 एंड y एक्सिस 60, x एक्सिस 20 एंड y एक्सिस 0, d x axis 0 and y axis -20, 20 x axis and y axis 0, f 0
0 axis minus 20 because this is downward. It's 30, 0 because it's 30 on y-axis 0. H 0 minus 20. Then again point A 30 to 30. Now this is clear, the absolute system and incremental systems. I hope so you understand clearly. अगर आप कोई question है तो thank you for watching.